अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसा वार्निंग मैसेज आ रहा है तो इसे इग्नोर मत कीजिए। तो दोस्तों ये है क्रिस्टा BS6 मॉडल और इस गाड़ी में AdBlue लेवल लो का मैसेज आ रहा है और AdBlue का जो रेंज है वो 742 किलोमीटर बता रहा है। मतलब इसके बाद ये गाड़ी रीस्टार्ट नहीं होगा। तो इस कंडीशन में क्या करना चाहिए, अगर आपके पास AdBlue है तो इसको तुरंत AdBlue गाड़ी में फिलअप कर दीजिए। अगर नहीं है AdBlue तो जब तक आपका शोरूम या फिर आपका घर नहीं आता तब तक गाड़ी को बंद नहीं करना चाहिए। अगर आपने इसको एक बार अगर बंद कर दिया है वो पूरा खत्म होने के बाद तो आपका गाड़ी रीस्टार्ट नहीं होगा और गाड़ी आपका स्टार्टिंग ट्रबल दे सकता है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना।